क्या आपने कभी सोचा है कि फाइटर जेट का नोजल 2000 डिग्री सेल्सियस तक की गर्मी झेलता है, फिर भी पिघलता क्यों नहीं? इसका राज है इसमें इस्तेमाल होने वाली सुपर अलॉय मेटल्स जैसे कि निकेल, टाइटेनियम और कोबाल्ट, जो बेहद उच्च तापमान पर भी मजबूती बनाए रखते हैं। इसके अलावा नोजल के अंदर सेरेमिक कोटिंग होती है जो गर्मी को परावर्तित कर देती है। साथ ही इसमें कूलिंग चैनल्स भी होते हैं जो ठंडी हवा का प्रवाह बनाए रखते हैं। यही वजह है कि नोजल जलता नहीं बल्कि ताकतवर थ्रस्ट देकर जेट को आसमान चीरने में मदद करता है।